हाँ दोस्तों, ये आज हमारे यहाँ पर द्वारा एक बार फिर से बहुत बारिश हो रही है और नदी नाले का तो पूछो ही मत। ये देखिए, आप खुद देखिए यहाँ कितनी बारिश हो रही है यहाँ पर। तो इधर देखिए कहाँ कहाँ से चला रहा है। बहुत बारिश आने के कारण नदी नाले यहाँ पर उफान पर है। एक बार फिर से यहाँ का दृश्य इस प्रकार का है, भयावह दृश्य है। रात में यहाँ पर बारिश हुई, यहाँ पर खतरा बना हुआ है। ये देखिए बारिश यहाँ पर हो रही है, लगातार बारिश हो रही है, रात भर से बारिश हो रही है। बल्कि इससे से भी पानी की मात्रा बहुत बढ़ गई है। अगर मैं यहाँ से दिखाऊँ तो ये देखिए हमारे यहाँ घर से भी आगे चल पड़े। ये देखिए बहुत बारिश हो रही है। बारिश का स्तर कम ज़्यादा बढ़ रहा है। ये मेरे घर से सारा जो दिखता है वो सीधा दिखाऊँ। देखिए